पुरी श्रीमंदिर मेघनाथ पाचेरी चतुर्पार्श्वर आरंभ होईछि उच्छेद कार्य। सोमवार सकाळ प्राय 6:30 प्रशासन पक्षर प्रथमे दक्षिण पार्श्व उच्छेद करा जायछि। मेघनाथ पाचेरी को लागि रहितबा शौचालय, सरकारी और घरोई कोठा एवं बेआईन दुकान गृहगुड़ी को भांगिया प्रक्रिया आरंभ हो जायछि। मात्र दक्षिण द्वार निकटरे थिबा हनुमान मंदिर भंगाजिब नाही बोली प्रशासन निष्पत्ति नेछि। जो भी स्ट्रक्चर मेघनाथ प्राचीर रहिबा कथा नहीं से स्ट्रक्चर को रिमूव करूँ और 2-4 अनऑथराइज स्ट्रक्चर भी थिला सेटा को भी आम बाहर करूँ। लोकल आमर पुरी समस्त सिटीजन समस्त भद्रजन समस्त सहयोग रही प्राचीर ऐतिह्य को बचाई रखा जो भी आम ड्राइव चली समस्त मो तरफ धन्यवाद। मेघनाथ प्राचीर सरी गले आज सरी नहीं तो काली भी कर यथेष्ट संख्यक पुलिस फोर्स मुतयन कर सहर में ट्राफिक व्यवस्था नियंत्रण करवा चाषड़ा मंदिर चारिपाखे जो भक्त मैंने जमी आराम रे दर्शन करें एवं ता सहित जमी उच्छेद प्रक्रिया ठीक भाव में हो पार कहार जमी कौन क्षति न हो। सेहीपरि परवर्ती समय अन्य 3 द्वार उच्छेद सेपटे ही उच्छेद कड़ा सुरक्षा व्यवस्था ग्रहण कर 27 प्लाटून पुलिस फोर्स 20 मजिस्ट्रेट समेत जिलापाल एसपी प्रमुख प्रशासनिक अधिकारी माने उपस्थित अछंती। कैबिनेटर निष्पत्ति अनुसार 75 मीटर ओसार श्रीमंदिर चारिपाखरु घर कोठा मंदिर मुक्त करा। एभली अधिक वीडियो देखिबा पई सब्सक्राइब करंतु हमर यूट्यूब चैनल धरित्री लाइव।